आज का व्लॉग जो है ये थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि जैसे कि आप लोग थंबनेल से भी जान चुके हैं। ये एक अनफॉर्चुनेट वाकया है और इसके ऊपर व्लॉग बन रहा है। ठीक है, नॉर्मली मैं इस तरह के व्लॉग बनाता नहीं हूँ, लेकिन ये भी एक टूरिज्म से ही रिलेटेड है तो मैंने कहा कि अपना मुझे जो इसके ऊपर बात करनी चाहिए। तो अनफॉर्चुनेट वाकया जो हो चुका है मरी में, आपने देखा ही होगा, न्यूज़ में सुबह से सुन रहे होंगे। ठीक है, तो इसका असल जिम्मेदार कौन है? इसके इस तरह के वाकयात तो अक्सर होते ही रहते हैं, पाकिस्तान में हम सुनते रहते हैं। ठीक है जी, कभी कोई बारिश में इस तरह के वाकयात हो जाते हैं, बारिश ज़्यादा हो तो वो हमसे नहीं संभाली जाती, बिजली ज़्यादा आ जाए तो वो हमसे संभाली नहीं जाती, कभी कोई ट्रेन में वाकया हो जाता है, कभी कोई हाईवे पे मसला हो जाता है, मोटरवे पे मसला हो जाता है। तो मतलब हम लोग तो हर दिन कुछ ना कुछ इस तरह की ब्रेकिंग न्यूज़ सुनने के लिए रेडी होते हैं और उसके बाद फिर बस हमारी याददाश्त ही ऐसी है, हम भूल जाते हैं। असल जिम्मेदार जो है उनको हम पकड़ते ही नहीं है, हमें पता ही नहीं कि हमें करना क्या है। वो एक लॉलीपॉप दे दिया जाता है जी, कमेटी बन गई, ये होगा वो होगा, एक्शन लिया जाएगा, उसके बाद कुछ पता नहीं होता। तो हमें ये आदत हो चुकी है ये सारी चीज़ों की। पाकिस्तानी अवाम है, जो लोग जा रहे थे वहाँ, इस वाक़या के जिम्मेदार क्या वो हैं, क्या मौसम है, क्या वहाँ के लोकल लोग हैं, गवर्नमेंट है, या कौन है? खुशियां मनाई जा रही हैं जी टूरिज्म के लिए, इतने लोग आ रहे हैं, इतनी लाखों गाड़ियां आ रही हैं, इतनी चीज़ें हो रही हैं, प्लानिंग क्या है? इन लोगों को मैनेज करने के लिए लोग किधर हैं? पुलिस फोर्स कितनी थी आपके पास? आपकी बल्दिया के जो लोग हैं जो इन सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं, क्या वो लोग थे वहाँ पे? कुछ भी नहीं था। तो एंड ऑफ द डे ये वाकया तो होना ही था, आपके पास तो कुछ था ही नहीं। मान लेते हैं जी गवर्नमेंट की गलती है, अब यहाँ मान लेते हैं जी लोगों की भी गलती है, मान लेते हैं जी ठीक है जी वेदर भी ख़राब था। लेकिन यार बात सुने, बात ये है कि जो भी कंट्रीज होती हैं, एक तरफ आप एज अ गवर्नमेंट बोलते हो कि यार टूरिज्म को बढ़ाना है, लोगों को लेके आना है, इंडस्ट्री चलनी चाहिए, आप जो है पूरी दुनिया को भी ले आओगे, लेकिन आगे आपसे पहले जो आपने पाकिस्तानी है वो नहीं संभाले जा रहे। तो मतलब 180 प्लस कंट्रीज को पाकिस्तान ने ऑलरेडी वीज़ा ऑन अराइवल का ऑप्शन दे दिया क्या, या ऑनलाइन वीज़ा अप्लाई करके या वीज़ा ऑन अराइवल आप आएँ और आगे हमारी कंट्री में आप घूम फिर सकते हैं, ट्रैवल एंड टूरिज्म के लिए आ सकते हैं। भाई बात सुनो, सबसे पहले आप अपनी कंट्री में ये देखें क्या हमारी टूरिज्म, हमारी कंट्री टूरिज्म के लायक है या नहीं। सब चाहे समर का मौसम आता है चाहे विंटर का मौसम आता है, तो आपको पहले से पता है कि लोग क्या करते हैं, वो मरी का या इधर मरी या नथिया गली वगैरह में लोग जाते हैं। तो आपके पास क्या ऑप्शंस क्या हैं कि आपने जो है एज अ गवर्नमेंट आपने क्या रोड अच्छे बनाए हैं वहाँ के लिए। आपने विंटर के लिए आपको पता है कि वहाँ हर साल जो है स्नोफॉल होता है, हर साल जो है बर्फबारी होती है, तो क्या आपने उसके लिए क्या इंतजाम किए हैं? ठीक है, आपकी लोग जो है लोकल बॉडीज हैं वो कहाँ पे हैं? ठीक है, आपके मिनिस्टर क्या कर रहे हैं? आपको क्या पहले से इतला नहीं थी कि वेदर ऐसा होगा? तो आपने लोगों के आने, आपको पता है कि न्यू ईयर चल रहा था, न्यू ईयर के बाद लोगों की छुट्टियां चल रही हैं, और वैसे भी लोग जो है पाकिस्तान में लोगों के पास एंटरटेनमेंट तो है ही नहीं है। तो हर बंदा कोशिश करता है कि स्नोफॉल देखने के लिए वो मरी का रुख करता है। ठीक है, एज अ गवर्नमेंट आपको क्या करना चाहिए था कि आपको उसका एक अच्छा सा अरेंजमेंट करना चाहिए था। आप, अभी मैं देख रहा हूँ सुबह से जो है मिनिस्टर्स हैं वो हर कोई अलग अलग ट्वीट कर रहा है, कोई अलग अलग अपनी सियासत चमका रहा है। यार देखो, जो मरने वाले थे 22 के करीब लोग हैं, 21-22 लोग हैं, वो तो मर गए हैं। ठीक है, जो गमज़दा ख़ानदान है हमारी दुआएं उनके साथ हैं, और जो मर चुके हैं हमारी दुआएं उनके साथ, उनके लिए भी हैं कि अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। लेकिन यार इस तरह के वाक़यात कब तक चलते रहेंगे? ठीक है, सबसे पहले तो एज अ गवर्नमेंट आपके पास अरेंजमेंट नहीं था, आपकी नालायकी है कि आपने लोगों को सही से जो है मैनेज नहीं किया। ठीक है, आपकी वहाँ पे पुलिस क्या कर रही थी, आपकी वहाँ पे लोग क्या कर रहे थे, आपकी जो बल्दिया है वो क्या कर रही थी। ठीक है, कोई भी टूरिज्म कंट्रीज होती हैं तो वो सबसे पहले पहले लोगों के उनको पता होता है कि ये हॉलीडेज का सीजन है, तो उससे पहले हमने यहाँ पे ये इंतजाम करने हैं। तो सबसे पहले गवर्नमेंट का फेलियर, यहाँ पे कोई इंतजाम नहीं था, इतने लोग आने का। ट्वीट देख रहे हैं जी 1-1 लाख गाड़ियां आ गई हैं, इतने लाख लोग आ गए हैं, भाई बहुत अच्छी बात है, आपके पास इंतजाम क्या है? ठीक है, आप फेल हो उसमें, गवर्नमेंट टोटली फेल है, आपके जो मिनिस्टर हैं वो फेल है। अब मुझे नहीं पता कि इसमें क्या एक्शन होगा, क्योंकि अभी तक जितने भी वाकयात हुए हैं कोई एक्शन तो हुआ, बातें होती रहती हैं, होता कुछ भी नहीं है। ठीक है, लोग मरने वाले मर जाते हैं, चले जाते हैं, लोग कुछ टाइम के बाद भूल जाते हैं, इस वाक्य को भी भूल जाएंगे, फिर आगे चले जाएंगे।
आपके पास प्रॉपर जो है इंतजामात होने चाहिए, प्रॉपर रोड आपके होने चाहिए, आपके पास एप्लीकेशंस होनी चाहिए। दूसरा ये है कि आप जो लोग आ रहे हैं वहाँ पे उनको गाइड करें कि भाई टूरिज्म के लिए आ रहे हो तो आपके पास क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होनी चाहिए या टूरिज्म के लिए क्या क्या चीज़ें। मेन बात कर लेते हैं। एक बंदा गाड़ी लेके आ रहा है टूरिज्म के लिए, इन एरियाज में आ रहा है, पता है कि ये सारा पहाड़ी इलाका है, ठीक है, बर्फबारी हो रही है। सबसे पहले क्या वो गाड़ी इस काबिल है कि वो वहां जा सकती है? उस गाड़ी की कंडीशन, टायर वगैरह, उस गाड़ी की पूरी कंडीशन क्या इस काबिल है? इसका चेक एंड बैलेंस किसके पास है? दूसरी बात, जो बंदा ड्राइव करके आ रहा है वो कहीं से भी आ रहा है, पाकिस्तान से कहीं से भी आ रहा है, पंजाब से आ रहा है या कहीं से भी आ रहा है, उस बंदे के पास ड्राइविंग लाइसेंस है या नहीं है, ये किसका काम है चेक करने का? ठीक है, गाड़ी को चेक करें, ड्राइविंग लाइसेंस चेक करें, गाड़ी की कंडीशन चेक करें कि एक बंदा इधर आ रहा है ट्रैवलिंग के लिए तो उसको चेक एंड बैलेंस तो है ही नहीं है कुछ भी। ठीक है, ये हो गया। ठीक है, इसके बाद सेफ्टी के लिए क्या इंतजाम है वहां पे? खुदा नहीं करे किसी को कोई इमरजेंसी हो जाती है, कुछ भी हो जाता है, ठीक है, तो या तो आ जाके जो है सोशल मीडिया पे बातें चलेंगी तो बाद में फिर आपने फौज बुला लेनी है, बाद में आपने ये कर लेना है। पहले ये काम कर लो भाई, एज अ गवर्नमेंट, एज अ लॉ, आपसे अगर ये नहीं समझ तो पहले से आप फौज को ले आओ वहां पे, पहले से पुलिस को एक्टिव कर दो, सारी चीजों को मैनेज करना सीख लो भाई। ठीक है, वहां के जो लोकल लोग हैं, आपको पता है कि मरी में हर साल लोग आते हैं, विंटर में भी आते हैं, समर में भी आते हैं, आम दिनों में भी आते हैं, लेकिन ये सीजन होते हैं जरा, तो वो लोग क्या करते हैं कि वो भी इन चीजों का फायदा उठाते हैं। लोकल लोग जो होते हैं वो उनकी भी चांदी हो जाती है। ठीक है, उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस किसने करना है? वो एक रूम का किराया कितना कितना ले लेते हैं। ठीक है, गाड़ियों के ऊपर वो पता नहीं अजीब अजीब हरकतें करके वहां से पैसे ले लेते हैं। दूसरा, फिर रेस्टोरेंट्स के ऊपर चेक एंड बैलेंस किसने करना है? घटिया किस्म के होटल्स हैं वहां पे, और उनके रेंट देख लो, उनके ऊपर कोई चेक बैलेंस ही नहीं है, कोई पूछने वाला ही नहीं है। ठीक है, मेरा अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ, मैं 4 से 5 साल पहले गया था मरी। ठीक है, तो भाई वहां तो अजीब घटिया किस्म के होटल हैं और 15-15, 20-20 हजार, 40-40 हजार उनके रेंट मांग रहे हैं। फैसिलिटीज नाम की कोई चीज नहीं है, उनको पता है कि उनको कोई पूछने वाला ही नहीं है। दूसरा, वहां रेस्टोरेंट नाम के ऊपर बनाए हुए हैं। यार भाई, इस तरह के रेस्टोरेंट्स और इतना महंगा खाना, उनको भी कोई पूछने वाला नहीं है। ठीक है, वहां पे लोकल लोग जो है वो, उनको ट्रेनिंग किसने देनी है, उनको गाइड किसने करना है? भाई टूरिज्म के साथ बिहेवियर आपका किस तरह का होना चाहिए, लोगों के साथ बात करने का तरीका किस तरह का होना चाहिए आपको। ठीक है, आपका वहां का जो लोकल लोग हैं, मरी की जो इंतजामिया है, चाहे वो होटल इंतजामिया है, रेस्टोरेंट इंतजामिया है, जो टूरिज्म से रिलेटेड जितने भी लोग हैं, उनका बिहेवियर वो किसने सही करना है? पाकिस्तानी हैं, चले जाते हैं फैमिलीज के साथ, बैचलर्स चले जाते हैं, अकेले चले जाते हैं, खैर अकेले तो वो लोग नहीं जाते भाई, उनका बिहेवियर तो देखो, उसको किसने ठीक करना है? आप एज अ पाकिस्तानी, हो सकता है कुछ लोग उसको बर्दाश्त कर लेते होंगे, इंटरनेशनल लेवल पे जब लोग आएंगे तो इस तरह का बिहेवियर वो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेंगे। सबसे पहले आपने अपने लोगों को एजुकेट करना है, जो मरी में हो या आगे कहीं भी हो। ठीक है, जो भी आपकी टूरिज्म स्पॉट्स हैं, मेक श्योर आप वहां पे लोगों को गाइड करें, लोगों को ट्रेनिंग दे, लोगों के ऊपर चेक एंड बैलेंस होना चाहिए, चाहे वो कोई भी इंडस्ट्री है, टूरिज्म से रिलेटेड है, आपने उससे पैसा कमाना है। ठीक है, आपका नाम वर्ल्ड वाइड जाएगा, दुनिया में लोग जाए। अभी ये वाकया हो गया, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम खराब हो रहा है। कौन आएगा भाई, कौन आएगा वीजा लेके खर्चा करके वहां मरने के लिए? ठीक है, आपसे अपने लोकल लोग तो संभाले नहीं जा रहे, तो सबसे पहले आप अपने जो लोग हैं इनको ट्रेनिंग दें। आप गवर्नमेंट के लोग जो हैं, जो इससे रिलेटेड हैं, चाहे जो मिनिस्टर हैं या उनसे नीचे जो भी लोग हैं, उनको ट्रेनिंग दें, उनको बताएं भाई इस चीज को इस तरह इस तरह इस तरह, इसका सॉल्यूशन क्या है। कोई एप्लीकेशन बना लें ट्रैफिक को मेंटेन करने के लिए, ट्रैफिक को देखने के लिए, होटल्स में क्या हो रहा है उसका रिकॉर्ड होना चाहिए कुछ। ठीक है, ट्रैफिक क्या चल रही है, हालात क्या चल रहे हैं, मौसम आने वाला है, इस तरह लोगों को गाइडलाइन होनी चाहिए, को वहां पे साइन बोर्ड लगा दो कि इस तरह की वाकयात में ये होना चाहिए, इस तरह की चीजों में ये रेडी होना चाहिए। तो यार, ना तो आपने अपनी आवाम को एजुकेट किया है टूरिज्म के बारे में, आवाम भी ऐसी है, उनको पता ही नहीं होता कि टूरिज्म के लिए लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं, गाड़ी कौन सी लेके जानी है, सामान किस तरह का लेके जाना है, बच्चों को भर लेते हैं, फैमिली को लेते हैं, वो भी निकल जाते हैं। इसमें आवाम की भी गलती है। मौसम को एंजॉय करने जा रहे हैं लेकिन मौसम का ख्याल नहीं कर रहे कि मौसम किस तरह है, जाना भी चाहिए नहीं जाना चाहिए, रिस्क ले लेते हैं। दूसरी बात, गवर्नमेंट की सबसे बड़ी इसमें फेलियर है, गवर्नमेंट बिल्कुल इसमें फेल है, क्योंकि गवर्नमेंट ने बिल्कुल किसी किस्म का कोई काम नहीं किया, लोगों को गाइड नहीं किया। ठीक है, तो सबसे पहले कोई भी बंदा किसी भी कंट्री का विजिट करना चाहता है तो सबसे पहले ये देखता है उस कंट्री की टूरिज्म के बारे में, उस कंट्री का ट्रांसपोर्टेशन देखता है, होटल्स इंडस्ट्री देखता है, उस वेदर, सारी चीज़ें देखता है, लोग देखता है कैसे हैं, सेफ्टी देखता है। ठीक है,
तो तब कोई बंदा प्लान करता है किसी भी कंट्री को ट्रैवल करने के लिए। तो आप सबसे पहले अपनी ये चीज़ें बेटर करें, ठीक है। आप इसके बाद आपके लोग भी आएंगे, ठीक है। आप इससे ज़्यादा और पॉइंट्स बनाएं, एक ही मरी नहीं है, लोगों को और भी चीज़ें दें ताकि लोग मरी नहीं तो किसी और पॉइंट में जा सकते हैं। हम पूरे पाकिस्तान में अगर बात करें तो हर बंदे के जहन में कोई टूरिज्म के लिए समर में या विंटर में कोई प्लान आता है तो हाँ जी कहाँ जाना है जी, मरी चलते हैं, नारायण का कान चले जाते हैं भाई। इसके अलावा और क्या ऑप्शंस हैं, इतने बड़े बड़े शहर हैं, वहाँ आपने क्या एंटरटेनमेंट रखी है, लाहौर है, कराची है, इस्लामाबाद है और इस तरह दूसरे कितने बड़े बड़े शहर हैं, ठीक है। तो वहाँ भी कोई एंटरटेनमेंट बनाओ भाई, लोगों के पास कुछ ऑप्शंस हो।